सरकारनं उद्योग क्षेत्रात काम करणाऱ्या कर्मचाऱ्यांचं जास्तीत जास्त पी एफ खाती उघडली जावीत यासाठी एक नवीन योजना अंमलात आणलेली आहे एकतीस मार्चपर्यंत पी एफ खाती उघडली नसलेल्या कंपन्यांना कुठलाही दंड अथवा अतिरिक्त खर्चाशिवाय खाती उघडायला सवलत देण्यात आलेली आहे नाशिक विभागात तब्बल तीस टक्के कर्मचाऱ्यांची पी एफ खाती आहेत अशा उद्योजकांसाठी ही सवलत असल्याची माहिती पी एफच्या विभागीय आयुक्तांनी दिलेली आहे यासंदर्भात पी एफ खात्याचे विभागीय आयुक्त अरुण कुमार यांच्याशी बातचीत केली नाशिक चीफ अभिजित पाटील यांनी प्लस सोबत आहेत विभागीय आयुक्त तो, सर क्या है वो रूल्स क्या निकला है क्या नया नियम है नया नियम ये है कि अभी एम्प्लॉईज इनरोलमेंट कैंपेन शुरू हम लोगों ने किया है और ये भारत सरकार द्वारा ये चालू किया गया है इसका नोटिफिकेशन 30 दिसंबर को आया है और ये एक जनवरी से लेकर 31 मार्च तक लिए लागू रहेगा इसके अंतर्गत कोई भी संस्थान जिन्होंने अभी अभी तक अपना मेंबर्स को नहीं दिखाया है या किसी कारणवश उनको इनरोल नहीं किए हैं वो अपना इस स्कीम के अंतर्गत इनोलमेंट करवा सकते हैं और उनके उनको केवल इम्प्लॉय शेयर ऑफ कंट्रीब्यूशन अगर उन्होंने नहीं काटा है तो उसको छोड़कर केवल अपना शेयर पे करेंगे और उस पे उस पर कोई डैमेजेज और कोई पेनल्टी नहीं लगेगा उस पर एडमिनिस्ट्रेशन का जो चार्जेज एडमिनिस्ट्रेटिव चार्जेस जो लगता था वो भी नहीं लगेगा और उस मेंबर को बेनिफिट पीछे से हम लोग सरकार उनको पीछे से बेनिफिट देगी तो यह एक बहुत ही अच्छा स्कीम फर्स्ट टाइम ईपीएफओ के इतिहास में यह स्कीम आया है स्कीम जो है ये कौन को, से तारीख तक वैलिड है और आ, कब तक ये कंपनी जो है इसके लिए एप्लीकेशन कर सकती है ये स्कीम जो है 31 मार्च 2017 तक वैलिड है और कोई भी कंपनी जो हमारे पीएफ के अंतर्गत अगर वो कवर्ड है या नहीं कवर्ड है अगर वो नहीं भी कवर्ड है तो कवरेज करवा कर अपने मेंबर्स को पीछे से बेनिफिट दे सकता है और उसमें जो उसका जो लाइविलिटीज़ रहेगा केवल थर्टी टू परसेंट होगा जो ओरिजिनल लाइबिलिटीज अगर आता हंड्रेड परसेंट तो उसका थर्टी टू परसेंट केवल पेमेंट करने के बाद वो पुराने अपने सभी मेम्बर्स को पीए बेनिफिट पीछे से दे सकता है और यह डिपार्टमेंट उनके डिकलेशन के बेसिस पर कोई भी पीछे का कोई कार्रवाई नहीं करेगी अगर किसी तरह का कोई कम्प्लेन आता है कि अगर उन्होंने कुछ मेंबर्स को मेंबर सिप दिया और कुछ को नहीं दिया तो उसके अंतर्गत हम लोग कार्रवाई करेंगे नहीं तो बाकी डिपार्टमेंट किसी के पीछे कोई कार्रवाई नहीं करेगी और यह जब डिक्लेशन देंगे तो उसके पंद्रह दिन के अंदर उनको सुनिश्चित करना होगा कि उसका पैसा जमा कर दे अगर वो पंद्रह दिन के अंदर पैसा वो नहीं जमा करते हैं तो डिकलेशन इनवैलिड माना जाएगा ज्या कंपन्यांमधले एम्प्लॉईजचं पी एफ का जो कट केला जात होता परंतु तो, तो दाखवला जात नव्हता त्या कर्मचाऱ्यांना या योजनेचा खऱ्या अर्थानं लाभ मिळणार आहे त्याचप्रमाणे बांधकाम व्यवसाय बांधकाम क्षेत्रामध्ये काम करणाऱ्या कर्मचाऱ्यांना देखील या योजनेच्या अंतर्गत लाभ मिळणार आहे नाशिकहून अभिजित पाटील महाराष्ट्र बन